बताता हूं जो बुखार ठीक करे। तुलसी पत्ता 15-20 तुलसी पत्ते पत्थर में पीस लो, 3-4 काली मिर्च पत्थर में पीस लो, इन दोनों को पानी में डाल के गर्म कर लो, गर्म करके वो पानी को पी लो, इससे भी बुखार ठीक होता है। और एक दवा बताता हूं बुखार। हमारे घरों में अक्सर हमने देखा है नीम के पेड़ पर एक बेल होती है जिसको गिलोय कहते हैं, अमृता कहते हैं, कहीं कहीं उसको गुड़ुंच कहते हैं, कहीं गुड़ुची कहते हैं। वो बहुत अच्छी दवा है बुखार की।